कहानी है हालात के मारे नारायण की। नारायण एक दिन अपनी झोपड़ी में गहरी नींद में सो रहा था। तभी अचानक कौवों की काव काव से उसकी नींद टूट जाती है। वह उठकर बाहर देखता है तो कौवे किसी चीज को देखकर कोलाहल मचा रहे थे। आपका बिली बिल बिली दिल से सच्ची सबसे अच्छी है बिल बिली। कौन हो तुम? बिलबिली। बिलबिली? ये नीला रंग, ये लॉकेट कहाँ से आई हो बिलबिली? ओह, कुछ खाओगी? देखो, तुम साथ में रह सकती हो, पर तुम घर से बाहर नहीं निकलोगी। उस दिन से बिलबिली नारायण के पास रहने लगी। एक दिन नारायण हताश अपने घर को लौटता है। घर पहुंच के खिड़की के बाहर अपनी बंजर जमीन को एकटक देखता है। जमीन के लिए पारिवारिक लड़ाई में उसके हिस्से में वही जमीन आई थी। सब खत्म हो गया बिलबिली। सुबह जब नारायण उठता है तो जमीन का रंग रूप देखकर उसकी आंखों में चमक आ जाती है। जमीन उपजाऊ हो गई। बिलबिली, चमत्कार हो गया। चमत्कार हो गया। उसी शाम कुछ गांव वाले उसके घर आते हैं। कल देर रात तुम्हारे खेत पे हमने अनोखी नीली रोशनी चमकती देखी। हमें शक है कि तुम कोई काला जादू कर रहे हो, इसीलिए हमें घर की तलाशी लेनी है। तलाशी के दौरान उन्हें बिलबिली दिख जाती है। उसे पकड़ने की लपक झपक में बिलबिली के गले का लॉकेट गिर के टूट जाता है और नीली रोशनी चारों तरफ फैल जाती है। उसी नीली रोशनी को देख के अंतरिक्ष से एक वाहन नीचे उतरता है। ओह बिलबिली, तुमने किया ये चमत्कार। अनजाने में की गई एक अनजान की छोटी सी मदद नारायण को जीवन भर की खुशी दे जाती है।